गोवर्धनम फाउंडेशन द्वारा एक पहल मिशन जन आवाज की शुरुआत की जा रही है। यह मिशन आम जन की बुलंद आवाज बनने का प्रयास करेगा। मिशन के अंतर्गत सभी वार्डों में समर्पित टीमों का गठन किया जाएगा, जो सड़क, पानी, बिजली, स्वच्छता, स्वास्थ्य, शिक्षा, महिलाओं एवं वरिष्ठ नागरिकों से जुड़े मुद्दों को प्राथमिकता से उठाकर संबंधित विभागों तक प्रभावी ढंग से पहुंचाएगा व मौजूदा हालातों को देखते हुए कार्य करेगा। गोवर्धनम फाउंडेशन द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों के लिए हिंदी एवं अंग्रेजी माध्यम में निःशुल्क डिजिटल शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी, जिससे प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में उन्हें गुणवत्तापूर्ण मार्गदर्शन मिल सके। तो आइए सुनते हैं इस पूरे मामले को लेकर क्या कहना है फाउंडेशन के कार्यकर्ताओं का। लोगों ने पूर्व से ही विगत 6 वर्षों से लगातार समाज सेवा के कार्य में, जनहित के कार्य क्षेत्र में लगातार कार्य कर रहे हैं। मुझे लगता है कि जब कोरोना का समय आया, कोरोना से लेकर अब तक लगातार, कोरोना के समय की अगर मैं बात करूं, स्टार्टिंग में वहां से करूं, तो हम प्रतिदिन उस समय पे 50 दिन प्रतिदिन 500 लोगों का भोजन और लगभग 50 से 100 लोगों की राशन की किट लगातार हम लोग वितरण करते आ रहे हैं उस कोरोना के समय में। फिर उसके बाद ठंड में लगभग मुझे लगता है कि नवंबर, दिसंबर, जनवरी 3 माह ऐसे रहे हैं जिसमें ज़रूरतमंद जो हमारे सड़क किनारे जीवन यापन कर रहे हैं जो लोग, उनको हर साल 3 महीने 1000 से अधिक कंबलों का वितरण करना। बारिश के समय में जो झुग्गी झोपड़ी में जो जीवन यापन कर रहे हैं लोग, उनको तिरपाल वितरण करना। शिक्षा के क्षेत्र में हमारे आदरणीय अभिषेक सिंह गहरवाल जी बैठे हैं, उन्होंने निःशुल्क कोचिंग की एक व्यवस्था की थी निराला नगर क्षेत्र में और भी कई क्षेत्रों में। रक्तदान के क्षेत्र में अब तक हमारी जो टीम है, जो गोवर्धनम फाउंडेशन संस्था है, वो 500 से अधिक लोगों को रक्तदान करवा चुकी है। वो गर्मी के दिनों में लगातार प्याऊ शहर के विभिन्न क्षेत्रों में हम लोगों ने प्याऊ की व्यवस्था की है, वो सब आप देखते जा रहे हैं। स्वास्थ्य शिविर के क्षेत्र में रीवा शहर में कई ऐसे विभिन्न क्षेत्र हैं, जिले में अंतर्गत कई ऐसे ग्रामीण क्षेत्रों में जो कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में हम लोगों ने निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर और दवा वितरण का कार्य करने का प्रयास किया और बेहतर कार्य कर रहे हैं। आने वाले समय में जो हमारी संस्था है, जो गोवर्धनम फाउंडेशन है, उसमें रीवा शहर के लिए स्पेशली हम एक मिशन लॉन्च कर रहे हैं, मिशन जन आवाज। इस मिशन का जो कार्य होगा, शहर के विभिन्न क्षेत्रों में ऑलरेडी हमारी जो टीम है उसको पुनः हम टीम को मजबूती के साथ सशक्त करेंगे। उस टीम को हम समाज सेवा के क्षेत्र में पहले भी समर्पित टीम हमारी कार्य कर रही है, आने वाले क्षेत्रों में और तरीके से मजबूती के साथ वो कार्य करेगी। शहर में सभी प्रकार से जन समस्याओं को, जनहित के मुद्दों को लेकर बुलंद आवाज़ करना, अंतिम पंक्ति में खड़े हुए व्यक्ति के साथ अगर अन्याय हो रहा है तो उसकी आवाज़ को मजबूती के साथ प्रशासन तक पहुँचाने का कार्य हमारी संस्था, हमारी टीम करेगी। और लगातार हम ये कार्य कर ही रहे हैं, लेकिन जो ये मिशन होगा, हम एक टीम के साथ शहर के 45 वार्ड में हम सशक्त टीम बनाएंगे। साथ में उस हर एक वार्ड में हमारा वार्ड भ्रमण का कार्य भी चालू होने वाला है। बहुत जल्द हम टीम की कोर कमेटी लॉन्च करेंगे, वो आपके सामने होगी। संरक्षक मंडल, मार्गदर्शक मंडल सहित समस्त टीमें जो हमारी संस्था में जो लोग कार्य करेंगे, उसकी टीम हम आपके सामने कुछ दिनों में रखेंगे। और बहुत जल्द ही इसका एक नंबर हम लोग आप सबके सामने लॉन्च करेंगे, जिसमें लोगों से निवेदन होगा कि इस संस्था से, इस मिशन से जुड़ें। मैं चाहूँगा शिक्षा के क्षेत्र में और महिलाओं के क्षेत्र में जो हम सिलाई की व्यवस्था सेंटर जो आगे चालू करने वाले हैं, और जो शिक्षा के क्षेत्र में हम नया कार्य करने वाले हैं, मैं आदरणीय देवाशीष अवस्थी जी से निवेदन करूँगा वो आगे बात रखेंगे। भी आप काम कर रहे हैं, आशीष भैया बच्चों को पढ़ा रहे हैं। हमारा ये मानना है, देखिए शिक्षा में ऑलरेडी काम कर रहे हैं। हमारा प्लेटफॉर्म वगैरह जो है, मैं आपको बता दूं, हमारे ऑलरेडी 1 मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं और बहुत बड़ा ट्रस्ट जो है ऑलरेडी स्टूडेंट्स का है हमारे पे। तो ये ऑलरेडी चेक्ड मीडियम है, मतलब ऑलरेडी इस पर हम परफॉर्मेंस दे चुके हैं, बहुत से सिलेक्शन भी दे चुके हैं। बट हमारा मानना है, जो व्यक्ति के पास पैसे नहीं है, दूर रहता है, कहीं जा नहीं सकता, उसको किस तरह फ्री में प्रोवाइड करें। इसे बता दूँ, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, कोई भी 1 रुपये का चार्ज नहीं लिया जाएगा। आपका बस मन होना चाहिए कि मुझे सरकारी नौकरी लेनी है, वो चाहे DSP हो, चाहे वो क्लर्क लेवल का हो, हम हर लेवल पे आपको मदद करेंगे। उसके लिए हमारे पूरे कोर्सेज, टीचर्स की टीम पूरी अपॉइंट हो चुकी है और ये चीज़ चालू भी हो गई। कैसे आप जुड़ सकते हैं, इसके लिए भी अभी जैसे बताया, एक नंबर हम लॉन्च करेंगे, जिससे आप डायरेक्टली कांटेक्ट करके आप उस चीज़ को जुड़ सकते हैं। हाँ, मतलब उसका QR कोड हमने लॉन्च किया हुआ है। QR जैसे अगर मान लीजिए लिंक बच्चा नहीं क्लिक करना चाहता, डायरेक्टली QR को स्कैन करेगा, ग्रुप्स में ज्वाइन हो जाएगा, जहाँ पर पूरे क्लासेस, टीचर्स सब कुछ रहेगा। देखो, कन्वे भी कर सकता है, कोई डाउट क्वेरी है वो भी पूछ सकता है, नोट्स वगैरह उसमें सब अपडेटेड, सारी चीज़ें उसमें चल रही हैं, अभी से चल रही हैं। तो QR कोड आप कैसे बच्चों तक पहुँचेगा कैसे? हाँ, एग्जैक्टली, ये जैसे अभी बताया कि हमने एक नंबर लॉन्च किया होगा, उसके थ्रू वो बच्चे कांटेक्ट कर सकते हैं हमसे, ठीक है। और उसमें बस हमारा एक ये कंडीशन रहेगी कि बच्चा मध्य प्रदेश का हो,
तभी वो चीज़ फ्री में मिल पाएगी। अगर वो मध्य प्रदेश का होगा, रीवा का होगा, तो उसमें हम पर्सनल गाइडेंस भी जो है वो भी प्रोवाइड करेंगे। इसका सेंटर भी हमने डेवलप कर दिया, दीनदयाल कॉलोनी में एक सेंटर भी डेवलप हो गया है, जहाँ पर आके डाउट क्लियरेंस जो है वो सारी चीज़ें आप पता कर सकते हैं। तो जिस प्लेटफॉर्म से जुड़े उसका नाम हाँ, इसका देखिए मिशन जो है, मिशन जन आवास के अंदर ही हमने माय मध्य प्रदेश के नाम से इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है, जिसका सेंटर जो है दीनदयाल कॉलोनी HIG 86 में हमने लॉन्च भी कर दिया है। किसी को कुछ भी पूछना हो या कैसे ज्वाइन करना हो तो वो आकर दीनदयाल कॉलोनी में भी पूछ सकता है। कहीं चुनाव लड़ने की तैयारी? देखिए, अगर जहाँ तक राजनीति की बात की जाए, चुनाव लड़ने की बात की जाए, तो जो मैंने सबसे पहले जो बात बताई, जो पहले हम कोरोना के समय में कार्य करते रहे, या जो ठंड में कंबल वितरण का, या झुग्गी झोपड़ी में, या जो भी कार्य करते रहे, मुझे लगता है कि जब बाईपास में कोरोना के समय पे हम लोग पंडाल लगा के लोगों को भोजन वितरण करते थे, शहर में राशन कार्य वितरण का कार्य जो करते थे, तो हमें जानकारी नहीं थी कि कौन सा प्रवासी भाई कौन से कहाँ से आ रहा है और किस क्षेत्र में जा रहा है। राजनीति करनी होती तो हम लोग पहले देखते कि कौन से क्षेत्र का व्यक्ति है। तो राजनीति इसका कोई उद्देश्य नहीं है, जनहित का कार्य हम लोग लगातार पहले करते रहे और आगे भी करते रहेंगे। अच्छा, एक बात मैं और बताना चाहता हूँ, जैसे कि शिक्षा जगत में हम देख रहे हैं आजकल की जातिगत लोगों को शिक्षा मिलती है। अगर आप SC ST होंगे तो ही आपको शिक्षा दी जाएगी फ्री में। मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, आप किसी भी कास्ट से हो, चाहे आप जनरल हो, SC हो, ST हो, किसी से भी हो, अगर आप गरीब हैं, आपका पढ़ने के लिए पैसे नहीं हैं, तो हमारी फाउंडेशन आपको पूरी तरीके से मदद करेगी। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप इस कास्ट से आएंगे तो ही आपको यहाँ पर एंट्रेंस मिलेगा। टोटली फ्री है, क्योंकि सरकारियों में जनरली हम देखते हैं कि किसी ना किसी कैटेगरी में होना होगा तभी आप ज्वाइन कर सकते हैं, बट इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। ये हर जाति का, हर धर्म का आदमी ज्वाइन कर सकता है।